एक बार आइसक्रीम, चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक यस तीनों खाए। हाँ वहाँ पे कोल्ड ड्रिंक नहीं पी, जूस पिया था ठंडा ठंडा और आइसक्रीम खाई। और आपको पता है आपको सर्दी खांसी हो जाता है, आपको टॉन्सिल हो जाता है, तो नहीं खाने का। तो कोई बात नहीं, अब मैं आपको इंजेक्शन लगाऊंगा, सुई लगाऊंगा, चलेगा आपको? सुई लगाऊंगा। अभी लगाओगे? हाँ तो लगा लो, कोई टेंशन नहीं है। कोई टेंशन नहीं है। अरे वाह।